Welcome to Chemistry Academy students, आज के वीडियो में बहुत ही important question परेंगे How many sigma and pi bond in C5H4? C5H4 के पास number of sigma and pi bond कितने है? इसका जो A option दिया गया उसमें बताया गया कि 6 sigma है और 4 pi है इस तरह B option में बताया गया कि 8 sigma 4 pi है C option में बताया गया कि 6 sigma है और 6 pi है और D option में ये बताया गया है कि 8 sigma and 2 pi है अब साबसे पहली बात तो ये है कि ये C5H4 है क्या? जब तक इसका हमें structure नहीं पता चले गए तब तक हम लोग sigma bond and pi bond calculate नहीं कार साथे तो C5H4 का जो structure होता हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ C5H4 का है ठीक है अब देखे तीना hydrogen यहां पर और ये एक है hydrogen चारा hydrogen होगे और पांच carbon होगे ये असल में है क्या? इसका नाम है जी one one position पर देखे one two three four five one पर triple bond है उसके लावा three पर triple bond है तो ये one three पेंटाडाईन है ठीक है डाईन का मतलब होगा कि मारे पांच में triple bond है ठीक है? alkane class का member और इसके अंदर दो triple bond है अब अपने जेन में रखना है कि जो triple single bond होता है वह मेशाख सिगमा बांड होता है ठीक होगा? जो double bond होगा उसमें एक तो सिगमा होगा एक पाई होगा लेकिन इसी तरह अगर ट्रिपल बॉंड आजे तो उसमें भी सिग्मा एक ही रहना है उपर वाले दोनों क्या होंगे पाई बॉंड होगे तो अब हम कैलकुलेट कार्द लेते हैं और जो हाइडोजन होते हैं वह भी सिग्मा बॉंड के बराबर होते हैं यहां पर यहां पर ट्रिपल बॉंड है अब रहके पाई बॉंड तो मैंने अब बिताया है कि अगर ट्रिपल बॉंड हो तो उसमें दो पाई बॉंड होते हैं अगर double bond हो तो 1 pi bond होता है लेकिन अगर triple bond हो तो उसके अंदर 2 pi bond होते है इसका मतलब 2 pi bond यहां पा रहे हैं और 2 pi bond यहां पा रहे हैं तो pi bond कितने मानगे 4 pi bond बानगे और sigma bond कितने मानगे थे 8 तो अब हम देखते हैं कि ऐसा कोई option है जिसके अदर 8 सिगमा हो और 4 पाई बॉंड हो तो जहां पर आप देशाते हैं कि इसका जो B आप्शन है उसके अंदर आप्शन दिया गया है कि 8 सिगमा है और 4 पाई बॉंड है इसलिए इस क्वेस्टिन का B आप्शन कोडेक्ट है अमीद्य के सारे बच्चों को वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छे लगए तो प्लीज मेरा चैनल केमिस्टी कैडमी सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अल्ला हाफीज